Let's start, guys. So the course is MCSA Windows Server 2016, right? So I'm just you know, mixing my, like, we can continue with Hindi and English as well, right? So when whichever you can let me know if you are having some issues with the language issues, then you can straight both away. Both are okay. Yeah. Okay. That's great. Okay. So guys, सबसे पहले like course outline हमारा क्या है MCSA 2016 पढ़ने वाले हैं हम लोग इसमें, ठीक है? But we already know 2019 and even 2020-22 server भी release हो चुका है, that is released by Microsoft itself. And yes, industries are not using 2019 and 22 more often right now. They are more working on Windows Server 12 and 16. But yes, if you want to work on 19 or 2022, we can definitely work on that, right? But we will continue with the 16 first, right? So abhi MCSA ka kya hai? MCSA, even you know, 2019 and 16 both are same. Yeah, both are same, just there are some additional features in 2019, but they are pretty much identical, right? Okay, but actually I'm installation 2019, that's why I'm asking. No worries, I'll let you know installation of 19 as well. There is not I have done it. Okay, that's great. Okay, so let's start. So guys, are you already aware about that MCSA has been discontinued, right? Yes, so sir. there is no certification for MCSA right now. So if you want to go through with the if you want to work on servers or on cloud, so you have to go through with the AZ-104 exam. That is AZ-04 administrator exam, right? तो उसमें क्या होता है, क्लाउड बेस्ड एक प्लेटफॉर्म है, एज़्योर इज अ प्लेटफॉर्म, राइट? सो वहां पर आप क्या करते हो, वहां पर आप जैसे हम सर्वर यहाँ पे बिल्ड करेंगे, आप वो सेम सर्वर्स कहाँ पे बिल्ड करते हो, क्लाउड पे, राइट? और क्लाउड पे बिल्ड करने के बाद यू यूज टू कॉन्फिगर रोल्स एंड फीचर्स वट एवर योर मैनेजमेंट टास्क, सो यू यूज टू वर्क अकॉर्डिंगली, राइट? तो अभी MCSA मतलब इतना आपको सर्टिफिकेशन नहीं कर पाओगे आप, उसके लिए अगर आपको करना है तो आपको Azure 104 के लिए जाना पड़ेगा, बट यू हैव टू हैड जोन एक्सपीरियंस ऑन सर्वर्स, देन ओनली यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड क्लाउड Azure, राइट? सो फर्स्ट these are the, like, you already know about what MCSA is, that is Microsoft certified certification associate, right? So इसमें हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले installation सीखेंगे, how we install and configure servers, वो 16 भी हो सकता है, वो 19 भी हो सकता है, वो 2022 भी हो सकता है. What is the meaning of 70-740? These are exams, 740, 741 and 742, right? So these are exam codes. Okay. If you want to be certified, if you want to be MCSA certified, then you have to clear these exams, 740, 741, and this 742. After clearing all these three exams, then only you will be able to get the certificate from Microsoft. Right? So 740, these are basically modules or MCSA. Okay. तो अभी इसमें हम क्या सीखना है, हमें इंस्टॉल कैसे होता है सर्वर, और हमें अगर कोर सर्वर भी, जैसे लेट्स सपोज किसी को पावरशेल अच्छे से आता है, कोर स्क्रिप्टिंग अच्छे से आती है, तो दे कैन इंस्टॉल लाइक कोर सर्वर एज वेल, दैट इज बेस्ड ऑन कमांड लाइन, सो और स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज बेसिकली. कैन यू प्लीज म्यूट टेक जस्ट अ मिनट. Yeah. तो इसमें हम लोग सर्वर इंस्टॉलेशन सीखेंगे, राइट? देन क्रिएट VHD एंड VHDX, दीज आर बेसिकली वर्चुअल हार्ड ड्राइव. आप वर्चुअल एनवायरनमेंट में कैसे अपना ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर सकते हो और कैसे यूज कर सकते हो. विनीत, जस्ट लेट मी जस्ट गो थ्रू विद द ओवरव्यू, देन आई विल आस्क योर क्वेरीज, राइट? Configure storage pools, storage, iSCSI and ISNS. These are basically hard drives. iSCSI is basically internet. You'll be able to come to know when we will going to cover this topic, right?
So implement and configure deduplication, then configure virtual machines, that we will definitely cover it. And then manage containers by using Dockers. Dockers, you know, for if you want to be a DevOps engineer, then this is must. You must have knowledge of containers and Docker. Then only you will be able to go through with the interviews for the DevOps and all. Then implement disaster recovery, failover clustering, and network load balancing, right? Then manage and monitor Windows Server by using Windows Admin Center. So this is basically a tool from which you can manage all your infrastructure, right? How the things are going on, you can manage from Windows Admin Center. You have to get an license, then only you'll be able to go through with your infrastructure, or you can monitor your infrastructure. Then installing and configuring DHCP servers and DHCP relay agent, implementing IP addresses management, IBAM, and then configuring DNS servers, DNS zones, DNS decodes. So implementing software, this is SDN, IPv4, IPv6 addressing. You must be aware about who are working professionals. They are already, you know about the IPv4 and IPv6. But definitely, if you want, we can take a overview on this as well. Then VPN, how to configure VPN. VPN nowadays, you are seeing that har ek company mein agar aapko ghar se baith ke aap kaam kar rahe ho aur apne office ke network ko access kar pa rahe ho, that is only through VPN only, that is virtual private network. Then sabse most part, the heart of, like, agar aap MCSA ka baat karte ho to Active Directory. Kisi bhi company mein agar aapka koi bhi employee aa raha hai, koi bhi infrastructure aap build kar rahe ho, right? So this is only taken care by your Active Directory, that is Active Directory Domain Services and Domain Controller, right? So ye agar aap kisi interview ke liye ja rahe ho, to this is the most, like, you have to be very handy experience on Active Directory. They will ask many of the questions from this topic, right? Then creating managing Active Directory users, computer groups, organizational units, OUs. Then how to, you know, implement web application, and then configuration authentication policies. Like, if you want, agar aap koi abhi jaise professionals, aapko pata hoga ki har 3 mahine mein aapke paas ek mail aata hoga aapke IT ki taraf se ki your password is going to expire, then you have to change your password, right? So this is all managed by this password policies. Then Active Directory certificate services, then GPOs, group policy settings and group policy preferences, then certificate templates and federations or ADFS, right? Apart from this, we are going to do many of the things, right? This is just a overview, or this is just a, you know, I get like a brochure. This is basically a brochure, right? But definitely we will add on the things, and we will cover more things in this complete module, right? So let's start with the installation first, right? So guys, hamare paas virtualization is a, like, sabse bada tool hai is waqt hamari industry mein, theek hai? To wo hamare paas kahan kahan available hai? Agar hamare paas Windows 10 Pro hai, राइट, या फिर हम कोई भी विंडोज सर्वर इंस्टॉल कर रहे हैं अपनी किसी मशीन पे. लेट मी शो यू विद एन, यू नो, डायग्राम. ओके, सो गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट वर्चुअलाइजेशन इज. प्लीज मैनेज इफ आई डन सम, यू नो, स्पेलिंग मिस्टेक, राइट? सो वर्चुअलाइजेशन क्या होता है गाइज? लेट्स सपोज मेरे पास एक मशीन है, मेरे पास, मैंने एक हार्डवेयर खरीद रखा है, मेरे पास एक हार्डवेयर है, एक सर्वर है मेरे पास बेसिकली, ठीक है? डेल का सर्वर है, उसमें बहुत सारे मॉडल्स आते हैं डेल में. तो दिस इज डेल सर्वर. और सर्वर, आपको पता है क्या, सर्वर एक ऐसी मशीन है जिसके पास, जिसका, जब अगर हम अपने लैपटॉप्स की बात करते हैं, राइट, तो लैपटॉप में कितना, 16 GB रैम होता है, देन 1 TB हार्ड ड्राइव होता है, i3 i7 प्रोसेसर होता है. बट इन केस ऑफ सर्वर, दे आर मच, यू नो, हायर कॉन्फ़िगरेशन.
क्या कॉन्फ़िगरेशन उनका, मे बी उनके पास 32 GB रैम हो सकता है, 64 GB हो सकता है, 128 GB हो सकता है. तो इट टोटली डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट और इंडस्ट्री रिक्वायरमेंट, व्हाट योर मैनेजमेंट नीड्स, राइट. तो मेरे पास एक ये डेल सर्वर है, राइट. इसकी कॉन्फ़िगरेशन मैंने ले ली, लेट्स सपोज ये मैंने 64 GB रैम लिया एंड 4 TB ऑफ SSD ले लिया. राइट, इंटेल Xeon प्रोसेसर. राइट, सो ये कॉमन बता रहा हूं मैं आपको, बट हमारी जो इन एक्चुअल जो हम इंडस्ट्रीज में काम करते हैं, इससे भी डबल कॉन्फ़िगरेशन होता है उनका. ठीक है, ये जस्ट एन एग्जांपल के लिए, आई एम जस्ट लेटिंग यू नो, एक एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ. तो मेरे पास एक ही सर्वर है, ठीक है, बट वर्चुअलाइजेशन मुझे क्या हेल्प करता है, मैं इस एक सिंगल सर्वर के अंदर, एक सिंगल सर्वर के अंदर बहुत सारे पार्टीशन बना सकता हूँ, ये मेरी बेस मशीन है. सो बेसिकली डेल सर्वर इज माई बेस मशीन एंड आई कैन क्रिएट मल्टीपल वर्चुअल मशीन थ्रू वर्चुअलाइजेशन. सो इसमें चाहे मुझे सर्वर इंस्टॉल करना है, ये मेरी मशीन 2 हो गई है, राइट, मशीन 2. एंड इसमें मैं चाहे मुझे विंडोज 10 इंस्टॉल करना है, सर्वर 2016 इंस्टॉल करना है, सर्वर 19 इंस्टॉल करना है, सो दैट कैन बी डन थ्रू वर्चुअलाइजेशन ओनली, राइट. सो वर्चुअलाइजेशन मुझे क्या हेल्प करता है कि मेरे पास एक बेस मशीन है जिसका एक हायर कॉन्फ़िगरेशन है एंड आई कैन क्रिएट मल्टीपल वर्चुअल मशीन विद इन दैट बेस मशीन. ठीक है, उससे क्या क्या फायदा है, इंडस्ट्री को फायदा क्या हो रहा है इससे, इससे आप इंडस्ट्री का लाइक कितना रिसोर्स बच रहा है. ठीक है, अगर मुझे मान लो 10 सर्वर्स में खरीद लेता हूँ और जबकि मेरा एक सर्वर में ही मैं वो काम चला सकता हूँ, तो वाई शुड आई गो फॉर द 10 सर्वर्स, राइट. तो जब मेरे एक काम एक सिंगल मशीन में ही हो सकता है, देन वाई शुड वी गो फॉर द मल्टीपल मशीन्स अंटिल और अनलेस वी हैव यू नो मच मनी और वी कैन स्पेंड मनी, राइट. तो इसके हेल्प के लिए मुझे वर्चुअलाइजेशन की जरूरत होती है. तो वर्चुअलाइजेशन करने के लिए मार्केट में बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं. अगर मैं बात करूं तो हाइपर वी, देन वर्चुअल बॉक्स. ये मैं भी आपको एक एग्जांपल बता रहा हूं. तो हम काम करेंगे VMware पे, ठीक है, बट इफ एनीवन वांट टू वर्क ऑन हाइपर वी और वर्चुअल बॉक्स देन इट विल बी फाइन, देयर इज नॉट एन इश्यू. देन VMware, मैं VMware पे आपको इसलिए करवाना चाहता हूँ क्योंकि VMware भी अपने आप में कोर्स है, राइट. इफ यू हर्ड अबाउट VMware ESXi, तो अगर आप VMware पे करते हो तो आपका कुछ concepts, कुछ आपके जो बेस है वो वहीं से क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हम ऑलरेडी अपने सारे प्रैक्टिकल जो है वो VMware पे ही करने वाले हैं. एंड इफ यू वॉन्ट आई कैन प्रोवाइड यू द एक्टिवेशन की एज वेल फॉर VMware 16, तो आप उससे अपने मशीन्स में इंस्टॉल करके आप उस पर एक्टिवेट कर सकते हो. सो दीज आर बेसिकली द वर्चुअलाइजेशन टूल, राइट. अगर आपके पास विंडोज 10 प्रो है प्रोफेशनल, ओके, देन यू कैन गेट इट फ्रॉम योर विंडो इटसेल्फ. लेट मी टेल यू, यू जस्ट नीड टू गो थ्रू योर प्रोग्राम्स एंड फीचर्स. So here you will find this Hyper-V. So in my case, I have already installed in my system. But if you have Windows 10 Pro, then you can get it from the Windows feature. And you just need to check to this box and you will get the Hyper-V installed in your system. So it will look like this. Hyper-V Manager. So these old tools are identical to each other. There's just, you know, minor some, you know, nomenclature issues, some difference in nomenclature only, but the concept is same for all these. Okay.
So let me just cancel it. So if you have Windows 10 Pro, then you can configure it through itself. Or if you have any other Windows, like Windows 10 Home feature, okay, then I'll provide you a virtual Hyper-V enabler key. You just need to run it as a system, and like you just need to run it as an administrator, and then it'll get installed by itself, right? What about Windows 11? You'll get in Windows features. You can check in Windows in programs in feature, right? In Windows 11 as well. Okay. Can you tell us the shortcut key? What did you type? Yeah, you just need to go to the program and features. Turn Windows feature on or off. Okay. So here you'll get the Hyper-V checkbox. You just need to check in. Okay. Yes, thank you. Yeah. So this is all about virtualization, guys. Bahut help karta hai aaj ke environment mein, kyunki companies obviously agar unka ek server mein kaam chal sakta hai, theek hai, agar wo ek server pe paisa kharch karke apne 10 server ka paisa bacha rahe hain, second electricity bach raha hai, resources bach rahe hain, fir uske baad aapko har system ke sath, har server ke sath aapko ek monitor chahiye, theek hai, aapko uski lease line ke liye aapko fir uske liye karna padega, but ek hi server jab aapka ye sara kaam kar sakta hai through virtualization, to company prefer karti hai एक अच्छा मशीन खरीदे और उस पे वर्चुअलाइजेशन अनेबल करे, दैट्स इट, ओके। सो हमने अभी बात की कि हम लोग सर क्या पढ़ने वाले हैं, लाइक हमें 2016 पे इंस्टॉल करेंगे, हम 2016 हम लर्न करेंगे एंड देन 19, सो इट टोटली ऑन योर चॉइस ऑन विच लाइक फीचर ऑफ विंडो यू वांट टू वर्क ऑन विच फीचर ऑफ सर्वर यू वांट टू वर्क ऑन. So you can let me know in your chat box. I'll let you know how to download that ISO file and how to configure that server. Okay. Anyone else? You all are okay with 19? No problem in that? Okay. Yeah, this is what I'm just looking for, Sayed. Definitely, we will work on even 12 as well. Main aapko batata hu, in my organization, we are working on 2012. You know why? Because 12 is the most reliable one. स्पीड में बहुत फास्ट है. अगर आप कोई भी एक पैच अपडेट कर रहे हो या फिर आप कुछ भी रोल्स एंड फीचर्स इंस्टॉल कर रहे हो उसमें, तो यू विल फाइंड 2012 इजीली और लाइक बहुत जल्दी आपको वो सिस्टम आपको इंस्टॉल करके दे देगा. यस यस विनीत, इट्स मोर रिलायबल एंड इवन मोर फास्टर, क्योंकि ऑब्वियसली यार अगर 16 आया है एंड देन 19 आया है, ठीक है, उसमें क्या है, उसमें फीचर्स एड ऑन होके आए हैं, ठीक है, अगर एड ऑन हुए लाइक नैनो नैनो सर्वर का एक फीचर एड ऑन हुआ है, ठीक है, तो ऑब्वियसली उसको अगर हम अब आपको पता होगा हर ट्यूसडे को, हर सेकंड ट्यूसडे माइक्रोसॉफ्ट पैच रिलीज करता है, ठीक है, पैच इज बेसिकली कि ताकि आपके जो सर्वर्स हैं, ताकि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है आप उसको वल्नरेबल लाइक कोई भी आउटसाइड उसको अटैक ना कर पाए आपके सर्वर को, तो सो फॉर दैट वी नीड टू जस्ट पैच आवर सर्वर्स अकॉर्डिंगली. तो माइक्रोसॉफ्ट क्या करता है, हर दिस इज गाइस द इंटरव्यू क्वेश्चन, इंटरव्यूअर कैन आस्क यू ऑन दिस कि माइक्रोसॉफ्ट कब अपने पैचेस रिलीज करता है. सो इट हैपेंस ऑन एवरी सेकेंड ट्यूजडे ऑफ द मंथ. ओके, तो अगर जब भी हम वो पैच इंस्टॉल करते हैं, पैच कॉन्फ़िगर करते हैं, ठीक है, तो मैंने ये देखा है लाइक आई एम आल्सो इन पैच मैनेजमेंट एक्टिविटीज, सो आई यूज्ड टू यू नो इंस्टॉल पैचेस एज वेल. तो मैंने क्या नोटिस किया है, 12 में अगर आप पैच इंस्टॉल करते हो तो आपका जो सिस्टम होता है वो इजिली रिस्टार्ट होता है और आपका वो सिस्टम इतना ज्यादा टाइम नहीं लेता कॉन्फिगर होने के लिए, राइट? बट इन केस ऑफ 16 यू जस्ट नीड टू कीप वेट ऑन.
बट यस जहां हमें जरूरत होगी, क्योंकि इन फ्यूचर हमें 3-4 सर्वर्स भी कॉन्फिगर करने पड़ेंगे और हम उसको रन करेंगे एक टाइम पे, ठीक है? तो उसके लिए, उसको इजी करने के लिए, ताकि हमारा सिस्टम इजीली रन कर सके और हम इजीली अपने प्रैक्टिकल्स परफॉर्म कर सके, तो उसके लिए अगर कभी हमें 2012 इंस्टॉल करना पड़ा तो वी विल डेफिनेटली डू इट. सो चेक योर कॉन्फिगरेशन फर्स्ट ऑफ ऑल योर सिस्टम. लाइक मैं रिकमेंड करूंगा एटलीस्ट 8 GB ऑफ रैम तो हो आपके सिस्टम में, ठीक है? क्योंकि जैसे ही आपके 3-4 वर्चुअल मशीन्स ऑन होंगी एक टाइम में, तो थोड़ा सा सिस्टम आपका स्लो रिस्पॉन्ड करेगा. तो अगर किसी के पास कॉन्फ़िगरेशन कम है, तो आई रिकमेंड कि आप अपने सिस्टम अपग्रेड करें, तभी आपको प्रैक्टिकल्स करने में इजी रहेगा ज़्यादा, राइट? आप कम में भी कर पाएंगे, बट आपको खुद को लगेगा वो इजी बहुत कम से रन हो रहा है, बहुत टाइम ले रहा है कॉन्फिगर होने में. तो और इवन अगर आप इसमें भी, अब दो दो आते हैं इसमें, एक अगर आप साटा हार्ड ड्राइव यूज करते हो तो साटा में थोड़ा टाइम लगता है, बट सेम अगर आपके पास SSD है तो SSD थोड़ा कम टाइम लेगी और आपका सिस्टम आपको वर्चुअल मशीन रेडी करके दे देगा, राइट? सो वर्चुअल मशीन हमने कहाँ क्रिएट करने हैं? यू कैन वर्क ऑन हाइपर वी और यू कैन वर्क ऑन VMware, आइदर ऑफ द टूल्स. यू जस्ट इट इट जस्ट योर कॉल ओनली. तो इट्स टोटली वेरी वेरी मच इजी हाउ हाउ वी कैन इंस्टॉल इट. इट्स कोई भी एक नॉर्मल सॉफ्टवेयर जैसे हम इंस्टॉल करते हैं वैसे बिल्कुल इंस्टॉल करना है. नथिंग हार्ड एंड फास्ट रूल इन दिस. या सो इंस्टॉलेशन बेसिकली गाइस बिल्कुल इजी है, इसमें कुछ भी नहीं है. नेक्स्ट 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 करोगे आपका इंस्टॉल हो जाएगा. मैं आपको ये 16 Pro का, अगर आपको चाहिए, ये तो 16 Pro तो आप नेट से ही डाउनलोड कर सकते हो, बट अगर आपको उसके बाद एक्टिवेशन की जरूरत है, तो आई शेयर यू द एक्टिवेशन की ऑन योर पोर्टल्स, राइट? तो वहां से आप उसको एक्टिवेट कर सकते हो और आपको कुछ भी इश्यू नहीं आएगा इन फ्यूचर काम करने में इसमें. तो अभी हमें क्या यूज करना है? एक तो VMware यूज करना है, और उसके बाद में हमें 16 सर्वर यूज करना है, एंड 12 और 19, वट एवर हमें, मतलब जो भी रिक्वायर्ड है वी विल डाउनलोड इट अकॉर्डिंगली. तो उसके लिए हमें क्या करना है गाइज, अपने आप ब्राउजर पे जाओगे, यू जस्ट नीड टू टाइप विंडो सर्वर 2016 ISO डाउनलोड. श्योर श्योर खुशी, आई शेयर विद यू ऑल, नो प्रॉब्लम. So, you just need to type this server 2016 ISO download and you will get it through Microsoft website itself. Okay. So just tap on this link. See, यहाँ पर आपके पास 2022 डाउनलोड करने का ऑप्शन भी है, तो यू कैन डाउनलोड इट. इफ यू वॉन्ट टू वर्क ऑन, यू कैन वर्क ऑन इट, बट मेक श्योर आपके पास आपका हार्डवेयर अच्छा हो, आपकी बेस मशीन अच्छी हो, तभी इन सर्वर्स पे काम करने का मजा आएगा आपको 2022 और 2019, राइट? इनके लिए मेक श्योर कि आपके पास बेस मशीन अच्छा हो. तो अभी मैंने 16 तो ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, बट आई लेट यू नो हाउ यू कैन डाउनलोड 2019, राइट? सो जस्ट क्लिक ऑन 19. दिस इज फॉर एज्योर, दिस इज ISO एंड दिस इज VHD. VHD बेसिकली वर्चुअल हार्ड डिस्क. सो वी आर गोइंग टू वर्चुअल हार्ड डिस्क. अगर आप करते हो तो यहाँ पर आपको कुछ भी इंस्टॉलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. यू जस्ट वॉन्ट टू यू नो इम्पोर्ट दिस हार्ड डिस्क इन टू योर सॉफ्टवेयर इन VMware, एंड यू जस्ट नीड टू टर्न ऑन दिस मशीन. इट विल ऑटोमेटिकली गेट टर्न ऑन, राइट? बट आई लेट यू नो फ्रॉम द इंस्टॉलेशन पार्ट, नाउ हाउ टू इंस्टॉल इट. Okay, so we are going to select ISO here and then continue. यहाँ पर थोड़ा सा आपको भरना पड़ेगा, कुछ भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे डाल दो, कुछ भी चलेगा. द राइट प्रोफेशनल, कुछ भी, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, एंड देन कंट्री. India, yeah. Then continue. You just need to check this yes and
you just need to select your language, on which language you want this ISO file. So I'm going to select English here and download. So this is about 4.9 GB. So it will take some time to download. Meanwhile, I'll let you know, I have the ISO file for 2016 server, right? So I'll let you know the configuration, how you are going to install that in your VMware, right? So it's only showing 4.9 GB, but it's not. It's some taking like 6 GB, 7 GB. It will be around 4.9 GB. Yeah, it will be, but it's not taking only 4 GB. It may take up like 5 GB, 6 GB, more than 6 GB. Okay, no worries. Do let me know. I'll take your system on remote. I'll let you know, right? Is it happening in your system or some, you know, other thing? My system, sir, when I was trying to download and I have completed. Okay. So have you checked your internet connection that it is good or some issues? Yeah. In my hostel's Wi-Fi, there is speeds like 200 or 250 kbps. Then I connect with my on the hotspot with my mobile phone. Okay, so maybe there is an issue with your network, because I can see it will not take more than 4.9 or 5 GB. It will not take more than this. For mobile data, it will take, sir. For my also, it takes around 6 GB also. It's weird, quite weird. I haven't noticed yet. Like, yeah. Yeah, but from mobile data, it will get around 6 GB. Okay. So let it download. And meanwhile, so VMware looks like this, guys. Right. Yahan se hame apni jo bhi virtual machines hai, hum yahan pe install karenge. So I'm going to select create a virtual machine. Hum yahan pe ek bilkul new fresh virtual machines machine banane wale hain, right? So create a new virtual machine. Then you need to select this one, custom advanced selection, right? Do we need to download VMware for workstation also? Yes, Ajaypal, you have to download, but if you have like Hyper-V, and if you have Windows 10 Pro in your laptop, then you can perform your practicals on Hyper-V. Yeah. So hope you are aware about this. You just need to download. Sir, home mein bhi to script through ye kar sakte hain, Hyper-V ke enable. Sorry? Home. Haan, Windows 10 agar aapke paas home system hai, to I'll share a script with you. You just need to run it as administrator and Hyper-V will get it installed. Okay, great. So bas download VMware pe jaoge, aap workstation select karoge, yahan pe first aapko select karna hai. Aur yahan se aap download kar sakte ho 16 Pro for Windows. You just need to download it from its here and I'll provide you the activation key. Okay. Yeah. So यहाँ पे मैं next करता हूँ. Next. And यहाँ पे मैं भी select करूँगा. I will install the operating system later. यहाँ पे मैं अभी भी select कर सकता हूँ path देके, but I'll do it later on. Okay. So I will install the operating system later, and then next. So Windows, Microsoft Windows, I'm going to select. Guys, can you please mute it from yourself? I think someone has unmuted it. Yeah. So, yahan se main select karunga Microsoft Windows. Can you elaborate about VMware EX? ESX. What is it? ESXi. Yeah. I can just let you know a brief introduction that it's a tool only. It's a tool for virtualization only. Kuch aisa, aisa nahi hai ki kuch alag hai. VMware क्या करता है? VMware अपने सर्टिफिकेशन रन करता है, ठीक है? तो अगर आपको VMware का आपको एक मास्टरी चाहिए या VMware का सर्टिफिकेशन चाहिए, so you have to clear VMware ESXi certification. For that you have to be very much handy on this tool, then only you will go through with the certification program. Okay, thank you.
या हाइप इवन अभी तो हम लोग ये वीएमवेयर अपने बेस मशीन में इंस्टॉल करके हम लोग काम कर रहे हैं. आप वीएमवेयर क्लाउड पे भी इंस्टॉल कर सकते हो, क्लाउड पे भी काम कर सकते हो वीएमवेयर. तो बहुत सारे फीचर्स आते हैं इसके वीएमवेयर के. तो अभी हम इसमें बेसिक्स हम लोग जानेंगे कि हम लोग सर्वर्स इंस्टॉल कैसे करते हैं और कैसे उन सर्वर्स को आपस में कम्युनिकेट कराते हैं, राइट. और कैसे हम लोग अपना मतलब हमें कोई आपको एक छोटी एक लैब बना के हम लर्न करेंगे, हम देखेंगे चीजों को कि कैसे आपस में सर्वर कम्युनिकेट कर रहे हैं और कैसे हमारी जो डोमेन कंट्रोलर है वो काम कर रहे हैं, या डोमेन कंट्रोलर हमारा कोई अगर डाउन हो रहा है, कुछ उसमें हार्ड कुछ प्रॉब्लम आ गया है, हार्डवेयर इशू आ गया है, या फिर उसमें कुछ भी सॉफ्टवेयर इशू आ गया है, तो कैसे हम दूसरे उसको अपने जो हमारे डोमेन कंट्रोलर के जो भी वो हमें सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, कैसे हम सेकंड सर्वर पे उसको रन करवा पा रहे हैं. तो वी विल लर्न ऑल दिस इन इवन इन यू कैन डू इट इन लाइक इन वीएमवेयर और यू कैन डू इट इन हाइपरवी. तो विंडोज सर्वर 2016 सेलेक्ट किया मैंने यहाँ पे. यहाँ पर आप 19 कर सकते हो, या आई थिंक 19 अवेलेबल नहीं होगा अभी. आई हैवंट अपडेटेड माय वीएमवेयर येट, सो 19 इज नॉट देयर, राइट. या ओनली 16 इज देयर. सो नो वरीज, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट सेलेक्ट कर रहे हो और आप 19 इंस्टॉल करना चाहते हो तो यू कैन सेलेक्ट 16 एज वेल, देर विल बी नॉट एन इशू. ओके, नेक्स्ट. ये आपकी वर्चुअल मशीन का नाम होगा, आप उसको अपना नाम चेंज भी कर सकते हो. लेट्स सपोज मैंने यहाँ पे अपना नाम चेंज कर दिया डोमेन कंट्रोलर, सॉरी. एंड ये मेरी लोकेशन है जहां पर मेरी जो वर्चुअल मशीन है वो जाके स्टोर हो रही है. इसको हम बाद में चेंज भी कर सकते हैं, बट दिस इज द बाय डिफॉल्ट पाथ. लेट मी गो थ्रू विद द चैट बॉक्स. ओके, थैंक्स पिंकू, थैंक्स फॉर शेयरिंग द स्क्रिप्ट. हाय, यू आर वाचिंग द रिकॉर्डिंग फ्रॉम वन ऑफ आवर लाइव सेशन. हिट लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर फ्यूचर अपडेट्स. इन ऑन प्रीमिसेस व्हाट वीएमवेयर इज यूज्ड, वर्कस्टेशन और ईएसआई. ऑन प्रीमिसेस संदेश, मैं अगर बात करूं तो हाइपर वी ज्यादा यूज होता है, क्योंकि अगर हम माइक्रोसॉफ्ट बेस्ड पे काम कर रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट बेस्ड मशीन्स पे काम कर रहे हैं, तो हाइपर भी ज्यादा इंस्टॉल होता है, कॉन्फिगर होता है, या फिर आप उस पर काम करते हो, ठीक है. बट ईएक्सएसआई इज नॉट मच यूज्ड. इट टोटली डिपेंड्स ऑन कंपनी कितना ज्यादा खर्च करना चाहती है लाइसेंसिंग पार्ट पे. तो इट टोटली डिपेंड्स कि आपका बजट क्या है, कंपनी का बजट क्या है, तो वो उसी अकॉर्डिंग प्रोक्योर होती हैं चीजें. Yeah, so next, I'm going to select UEFI here. Next, so these are number of processor and core per processor. ठीक है, अभी तो मेरे पास normal processor है i3. Like if I go to the properties of my system, so you can see it's core i3 processor. या प्रोसेसर यू कैन सी हियर कोर i3. तो जो हमारे नॉर्मल जो सर्वर्स के प्रोसेसर होते हैं वो तो मतलब बहुत हैवी प्रोसेसर होते हैं और उनके कोर्स बहुत लाइक 8 कोर्स 16 कोर्स, तो उनके अकॉर्डिंगली हम लोग यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग. व्हाई वी आर नॉट गोइंग विद द BIOS? BIOS आई लेट यू नो, दिस इज अ टॉपिक. जस्ट फॉर नाउ यू जस्ट आप ये लेके चलो कि हम अभी UEFI कर रहे हैं. ये पूरा एक टॉपिक है, मैं आपको बताऊंगा इसका BIOS क्यों कर रहे हैं और मतलब UEFI क्यों कर रहे हैं और BIOS क्यों नहीं कर रहे, राइट. या नेक्स्ट एंड देन अगेन नेक्स्ट. यहाँ पर आप अपनी रैम को कस्टमाइज कर सकते हो. एज यू कैन सी मेरे सिस्टम में 12 GB ऑफ रैम है, तो मैं उसके अकॉर्डिंग अपनी इस वर्चुअल मशीन को अकॉर्डिंगली रैम प्रोवाइड कर सकता हूँ, ठीक है. तो मैंने यहाँ पर कितना प्रोवाइड किया, 2 GB, राइट. देन नेक्स्ट, ये भी एक टॉपिक है गाइज, दिस ब्रिज नेटवर्किंग, नैट एंड यूज होस्ट ओनली नेटवर्किंग. सो फॉर नाउ वी आर यूजिंग होस्ट ओनली नेटवर्किंग, ठीक है. नाउ अगेन नेक्स्ट,
NVMe basically, guys, for this one, SSDs, and this is for SATA. So I'm selecting NVMe as I have already SSD installed in my system, right? So I'm going to select NVMe. Again, yes, create a new virtual disk, obviously. Sir, SCSI stand for what? SCSI, there's an option, SCSI. After ID, second one, yes. This one is basically iSCSI, right? If you have heard about iSCSI. अगर क्या होता है, लेट्स सपोज आपके एनवायरनमेंट में बहुत सारी हार्ड ड्राइव्स है, ठीक है, और एक एग्जांपल लेता हूं मैं. अगर आपके पास एक सर्वर है, ठीक है, उसके अंदर तीन चार हार्ड ड्राइव्स इंस्टॉल्ड है, और आप उन हार्ड ड्राइव्स को अपने किसी और सिस्टम में भी देखना चाहते हो, ये भी हमारा एक टॉपिक है, ठीक है, ये भी हम इस टॉपिक को भी लर्न करेंगे. तो अगर आप अपनी वो जो हार्ड ड्राइव्स हैं विदाउट मैपिंग, लाइक हम मैपिंग करते हैं ना किसी सर्वर की ड्राइव को मैप करके और अपने सर्वर पे देख पाते हैं, बट थ्रू iSCSI we can get it through internet or we can get it through network only. Okay, so NVMe, next. So here I'm going to select kitna main GB space dena chahta hu apni machine ko. To aap apne check kar sakte ho jitna bhi aapke paas space available hai uske according de sakte ho, but mere like agar hame simple installation karni hai, that 20 GB is enough for this. So I'm going to select 20 GB only. Next, and finish. So you'll get here only, domain controller. ठीक है, अभी तक मैंने क्या किया है, मैंने सिर्फ एक वर्चुअल मशीन क्रिएट किया है, राइट, मैंने अभी तक उसके अंदर ISO इंस्टॉल नहीं किया. अभी मेरे पास सिर्फ एक ये खाली डिवाइस है, ठीक है, तो ये तब तक नहीं चलेगा जब तक मैंने उसके अंदर मैं अपना ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल नहीं करूंगा, ठीक है. तो मैं यहां पर सीडी डीवीडी में जाऊंगा एंड आई एम गोइंग टू सेलेक्ट आईएसओ फाइल फ्रॉम हेयर ओनली, ठीक है. तो ये ब्राउज करोगे आप, तो जहां भी आपका सेटअप रखा है आईएसओ का, आप सेलेक्ट करोगे और आप उसको इंस्टॉल करना शुरू कर दो. नाउ जस्ट यू क्लिक ओके एंड यू जस्ट नीड टू पावर ऑन दिस वर्चुअल मशीन. So, अगर किसी ने विंडोज इंस्टॉल की होगी, सेम प्रोसेस है, एंटर करोगे, सो एक फ्रेश सिस्टम इंस्टॉल हो रहा है, एक फ्रेश ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल हो रहा है, कहां पर, आपके वर्चुअल एनवायरनमेंट में. सर एक सवाल था कि एजर पे मेरा फ्री अकाउंट है, तो उसमें कुछ आवर्स फ्री दिया है, उस पे प्रैक्टिकल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो, नो प्रॉब्लम इन दैट. उसमें मतलब कि मशीन बनाने का कोई चार्ज वार्ज तो नहीं लेता फ्री में? उसमें क्या होता है, जब आप फ्री अकाउंट बनाते हो और आप अपना क्रेडिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन वहां पे डालते हो, तो उसमें आपको $200 फ्री में मिलते हैं. हाँ मिले. हाँ, तो आप वो $200 टू मंथ्स के लिए यूज कर सकते हो. ओके, ठीक है. तो जैसे भी आपका मतलब आप अपनी सर्विसेज वगैरह उसमें इंस्टॉल करते जाओगे, तो वो वहां से आपके पास, वहां से जो आपके $200 होंगे, उसमें से मनी डिडक्ट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है. बट उसको सेव करने का एक तरीका बताता हूँ कि जैसे ही आप अपना प्रैक्टिकल कर देते हो, ठीक है, उसको फटाफट से दोबारा वो सब कुछ अनइंस्टॉल कर दो, डिलीट कर दो सब कुछ. तो आपके इंस्टेंस को डिलीट कर देना, इंस्टेंस डिलीट कर दो आप डायरेक्टली. यस करेक्ट. नेक्स्ट, इंस्टॉल नाउ. संदेश हम रेड पढ़ेंगे, वी विल डेफिनेटली कॉन्फिगर रेड एज वेल. सर आफ्टर MCSA फॉर क्लाउड व्हिच वन इज बेटर, लाइक AWS और Azure? आई विल प्रेफर Azure. But many of companies like someone said and some faculties have told us that like 70% companies are using AWS. Even in my organization, we are working on AWS and I'm Azure certified. Okay. But being an, you know, MCSA trainer or being an, main jaise MCSA ka, like Microsoft ka environment use kar raha hu, to I will prefer Azure because
टू वी कैन सी दैट मार्केट में सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट एंड अमेजोन इज द ओनली कॉम्पिटिटर बट इन 2025 माइक्रोसॉफ्ट विल डेफिनेटली टेक ओवर लाइक अच्छा ग्रो करने वाला है इन फ्यूचर तो आई विल प्रेफर की गाइज AWS में बहुत लोग भाग चुके हैं बट एज पर माइन यू नो ओपिनियन यू हैव टू गो फॉर दिस वन एज योर या सो हियर द फ्लेवर ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम वी नीड टू सिलेक्ट दैट इज विंडोज सर्वर स्टैंडर्ड इज बेसिकली बाय गाइज कमांड बेस्ड टोटली कमांड बेस्ड सो फॉर दैट आपको पावर शेल आना बहुत जरूरी है या आपको कमांड लाइन आना बहुत जरूरी है स्क्रिप्टिंग आनी बहुत जरूरी है देन ओनली यू विल बी एबल टू कॉन्फिगर दैट क्योंकि बिल्कुल जैसे लिनक्स सिस्टम होता है ना आपका वैसे बिल्कुल होगा कोई ग्राफिकल इंटरफेस नहीं होगा बस आपको कमांड्स लाने आने चाहिए तब भी आपके ऑपरेशन रन होते जाएंगे ठीक है और एक और चीज बताता हूँ आपको GUI से स्टैंडर्ड वर्जन जो विंडोज सर्वर का विंडोज 16 का या 12 का वो ज्यादा फास्टर होते हैं क्योंकि ऑब्वियसली यार ग्राफिकल के लिए तो फीचर्स होते हैं उसमें प्रोग्राम्स इंस्टॉल होते हैं बहुत सारी कॉन्फ़िगरेशंस होती हैं बट स्टैंडर्ड इट विल नॉट टेक मच मेमोरी इन योर सिस्टम राइट सर इफ एनीवन गो विद क्लाउड देन इट्स मैंडेटेड टू मच अवेयर अबाउट द लिनक्स इफ यू आर गोइंग फॉर AWS or if you are going for DevOps so AWS? you have to be the knowledge of Linux Red Hat Linux Red Hat yes Red Hat or any flavor of Linux you must be aware of okay yeah thank you so next and what about Azure in Azure there is no use of no much required there aapko power shell lena zaruri hai Azure ke liye agar aap Azure ke liye jate ho matlab basically aisa nahi hai ki aapko Linux aani zaruri hai ye main aapko isliye bol raha hu ki agar aap in future automation ke liye jana chahte ho theek hai kyunki as we are saying ki matlab automation pe bahut zyada cheeze move ho rahi hai theek hai ab jaise main ye ek server build kar raha hu ठीक है बट थ्रू अ स्क्रिप्ट आई कैन बिल्ड 100 ऑफ सर्वर्स मुझे इन ऑटोमेशन मुझे हर एक सर्वर पे जाने की जरूरत नहीं है ऐसे कॉन्फ़िगरेशन करने की जरूरत नहीं है बस मुझे कमांड एक स्क्रिप्ट रन करनी है और इवन थ्रू दैट स्क्रिप्ट आई कैन कॉन्फ़िगर माय डोमेन कंट्रोलर आई कैन कॉन्फ़िगर माय एक्टिव डायरेक्टरी आई कैन कॉन्फ़िगर माय GPOs मुझे बार बार कॉन्फ़िगरेशन करने की जरूरत नहीं है इंस्टॉलेशन करने की जरूरत नहीं है थ्रू दैट स्क्रिप्ट ओनली आई विल बी एबल टू कॉन्फ़िगर माय सर्वर राइट दैट मीन इट्स नेसेसरी टू नो अबाउट लिनक्स ऑब्वियसली कैन या प्लीज अनम्यूट इट्स क्वाइट सो नेक्स्ट एंड नाउ अगेन कस्टम Next, so मेरी installation यहाँ पे start हो गई, right? बिल्कुल easy process है, जैसे हम अपने system में Windows 10 install करते हैं, वैसे ही हमें हमारे system पे servers, ये भी जो हमारे operating system है, 16 और 19 जो भी हम install करते हैं। Will you please mute yourself? Yeah, guys, please. If you have any query, then only please unmute. It will disturb the you know whole flow. Okay. Okay. So यहाँ पे मेरा installation शुरू हो गया. तो I have already created a virtual machine in my system. So ये हम installation ऐसे चलने देते हैं. ठीक है. इसको हम बीच में रोकते नहीं है क्योंकि in future हमें चाहिए होगा servers. बहुत सारे servers हमें यहाँ पे create करने पड़ेंगे. तो अभी फिलहाल हम इसको configuration को चलने देते हैं. Right. तो मेरे पास ऑलरेडी एक विंडो सर्वर इंस्टॉल्ड है 16 यहाँ पर तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक बिल्कुल फ्रेश मशीन है ये इसमें कुछ भी कॉन्फ़िगर नहीं है इवन इस क्लास से पहले ही मैंने ये कॉन्फ़िगर किया था ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो ठीक है इन योर केस इफ यू हैव साटा ड्राइव इन योर सिस्टम देन इट कैन टेक सम टाइम आप मेरे सिस्टम में देख पा रहे हो कि 44% कॉन्फ़िगर हो चुके क्योंकि आई हैव SSD configured in my system but agar aapke paas SATA hai to that will take pretty much time okay so I'm going to power on this virtual machine
गाइस हम लोग इस मॉड्यूल में पूरा इवन मैं आपको सिर्फ पढ़ा लूँ मतलब मैं आपको सिर्फ बताना चाहता हूँ कि इंडस्ट्री में काम कैसे होता है राइट तो पढ़ाना तो इजी गाइस आप भी बुक्स पढ़ के अपना काम कर सकते हो ठीक है आप पढ़ के आप चीजें करके आप कर सकते हो बट एक प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत जरूरी है अगर आप किसी इंडस्ट्री में काम करो या फिर आप किसी इंडस्ट्री में इंटरव्यू के लिए जा रहे हो सो यू मस्ट हैव प्रैक्टिकल नॉलेज एंड जो कंपनीज में जिस अकॉर्डिंग काम होता है वी आर गोइंग टू लाइक वर्क लाइक दैट ओनली सो लेट मी जस्ट ड्रैग दिस वन So need to enter a password. Yeah. So it will look like Windows 10 only. आपको ऐसा feel होगा कि Windows 10 ही configure किया है. But इसके अंदर बहुत सारे features हैं जो हम अपने environment में हम अपनी company में इंस्टॉल कर सकते हैं कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और चीजों को यूज कर सकते हैं राइट तो बेसिकली गाइस दिस इज कंसोल डैशबोर्ड यू कैन से इट एज तो यहां से आप चीजें आपको जो भी कॉन्फ़िगर करना है जो भी आपको रोल्स और फीचर अपने सर्वर में इंस्टॉल करने हैं यू हैव टू सिलेक्ट फ्रॉम दिस कंसोल ओनली ठीक है तो मैं ऐड रोल्स एंड फीचर्स पे जाता हूँ आई शो यू कौन कौन से यहाँ पर हम लोग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं अपने सर्वर पे सो दिस इज रोल बेस्ड रिमोट बेस्ड दोनों पढ़ेंगे हम लोग फिलहाल हम लोग रोल बेस्ड पे काम करेंगे नेक्स्ट सो ये मेरे सर्वर का नाम है आप इसको रीनेम भी कर सकते हो जैसे हम लोग करते हैं ये 169 ये भी अपीपा आईपी आ रहा है वी कैन चेंज इट राइट सो नेक्स्ट सो These are the guys rules which we can configure in our server. So here you can see Active Directory Domain Service ADDS, then DHCP, DNS, DHCP, DNS. These are the most important one. If you are going for then interview, then definitely interviewer is going to ask from this topic. Then agar dekho, ab agar mere paas base system mein configure hota. लाइक सर्वर इंस्टॉल होता मेरे बेस सिस्टम में मतलब मेरे लैपटॉप में अगर मेरे पास ऑपरेटिंग सिस्टम होता 2016 सर्वर ठीक है और उसके अंदर मुझे कॉन्फ़िगर करनी है मशीन्स उसके अंदर मुझे क्या करना है वर्चुअलाइजेशन तो मुझे यहाँ पर हाइपर वी चेक करना पड़ेगा हाइपर वी की सर्विसेज जो भी होंगी वो मेरे सर्वर पे इंस्टॉल हो जाएंगी और जैसे हमने अभी वीएमवेयर पे कॉन्फ़िगर किया एज इट इज हमें हाइपर वी पे कॉन्फ़िगर करना होगा ठीक है देन प्रिंट एंड डॉक्यूमेंट सर्विसेज अब आप अपने नेटवर्क में देखते होंगे जो भी ऑफिसेज में भी काम कर रहे हैं ठीक है कोई भी लाइक कोई भी यूजर है ठीक है अपने सिस्टम से जाके अपने सिस्टम से प्रिंट निकाल सकता है थ्रू जब अगर अगर आपको वो प्रिंटर आपके नेटवर्क में राइट सो दिस वी कैन कॉन्फिगर आपके पास वो भी तरीका है अगर मान लो आपके पास नेटवर्क प्रिंटर है तो आप नेटवर्क प्रिंटर थ्रू आईपी अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हो ठीक है बट क्यों करना मैनुअली जाके आप सीधा अपने एक ग्रुप पॉलिसी लगाओ और ऑटोमेटिकली जब भी आपको कोई भी एक सिस्टम बिल्ड होगा ठीक है वो उसकी एक WDS सर्विसेज होती है गाइस दैट इज विंडोज डिप्लॉयमेंट सर्विसेज ठीक है उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं उसके थ्रू अगर हमारा जो मतलब कंपनीज में ऐसे ही होता है अगर मैं कंपनी की बात करूं अगर मुझे मेरे कंपनी में एक नया लैपटॉप आया ठीक है और मुझे वो लैपटॉप किसी यूजर को असाइन करना फॉर दैट मुझे मैं उसमें ऐसे सीडी डाल के या फिर यूएसबी से विंडोज कॉन्फ़िगर नहीं करूंगा आई विल डू इट थ्रू विंडोज डिप्लॉयमेंट सर्विसेज दिस वन ठीक है इससे इसका क्या होगा ये भी हम पढ़ेंगे टॉपिक है हमारा ये ठीक है इससे क्या होगा कि मैं ऑलरेडी अपने एनवायरमेंट में जो भी मुझे पॉलिसीज लगानी है जो भी मुझे रिस्ट्रिक्शंस लगानी है जो भी मुझे सिक्योरिटी पॉलिसीज लगानी है लेट्स सपोज कि कोई भी यूजर मेरे लैपटॉप में पेन ड्राइव ना लगा पाए या कोई भी यूजर किसी भी मतलब फीचर को मुझे डिसेबल करना है किसी यूजर के लिए लेट्स सपोज कि मेरा यूजर दिस पीसी को ना देख पाए
ठीक है, या फिर ये वाला जो ऑप्शन है ये, अगर मैं प्रोग्राम्स का ऑप्शन, जैसे मेरे ये प्रोग्राम्स खुल जाते हैं सारे, मुझे ये डिसेबल करना है कि ताकि मेरा यूजर अगर मान लो इस पे क्लिक करे तो उसको यहाँ पे कुछ शो ना हो, राइट? सो उस केस में मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे हर एक सिस्टम पे कॉन्फिगर करने की जरूरत नहीं है. मैं क्या करूंगा, मैं अपनी विंडोज डिप्लॉयमेंट सर्विसेज में जो भी मुझे पॉलिसीज डिफाइन करनी है एज पर माई एनवायरमेंट, एज पर माई मैनेजमेंट, और जो मेरे लाइक सिस्टम के लिए, जो मेरे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए वल्नरेबल ना हो, ठीक है, तो मैं वो क्या करूंगा, वो मैं अपनी WDS सर्विसेज में जाके कॉन्फिगर करूंगा और वहां से अपने लैपटॉप में, जो मेरे पास नया लैपटॉप है, वहां पर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करूंगा. और जो भी उससे क्या होगा, जो भी मेरी पॉलिसीज होंगी, जो भी मैंने पॉलिसीज डिफाइन कर रखी अपने विंडोज डिप्लॉयमेंट सर्विसेज में, वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएंगे आपके सिस्टम में. तो इट्स अ गुड फीचर. जरूरी नहीं है आपको हर बार किसी सिस्टम की ग्रुप पॉलिसीज में जाके आप उसको वहां पे डिसेबल करो चीजें, ठीक है, दैट यू कैन डन थ्रू विंडोज डिप्लॉयमेंट सर्विसेज ओनली. दिस इज विंडोज सर्वर अपडेट सर्विसेज, WSUS, मोस्ट ऑफ यू हैव हर्ड अबाउट मे बी. तो ये क्या होता है कि मैं चाहता हूं, लेट्स सपोज मैंने अभी आपको पैचिंग एक्टिविटी की बात की कि मैं जैसे पैचिंग करता हूँ हर सेकंड ट्यूसडे को माइक्रोसॉफ्ट एक पैच रिलीज करता है और मुझे वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में या फिर अपने जितने भी सर्वर्स हैं वहाँ पे वो इंस्टॉल करना होता है. तो उसके लिए हम और टूल भी हैं, वो भी यूज करते हैं. बट अगर हम यूज नहीं, मतलब वो वाले टूल्स में हमारी कंपनी नहीं जाना चाहती, ऑब्वियसली लाइसेंसिंग है, कॉस्टिंग आता है, ठीक है, अगर उस पार्ट पे कंपनी नहीं जाना चाहती, तो वी कैन डू आर अपडेट सर्विसेज थ्रू WSUS, Windows System Updates, Windows Server Update Services. ये क्या help करेगा मुझे? ये मुझे हर like जो भी मेरे पास available update होगी किसी भी server से related, चाहे वो 12 है, चाहे वो 19 है, चाहे वो 16 है, right? तो मुझे ये help करेगा कि मैं एक central server के से जितने भी मेरे environment में systems हैं वहां पे वो एक क्लिक में ये सब अपडेट्स इंस्टॉल कर पाऊं, ठीक है. लेट सपोज कि मेरे पास एक मैं क्या करूंगा, मैं अपना जो WSUS है एक सेंट्रल सर्वर पे कॉन्फ़िगर करूंगा, एक सर्वर पे कॉन्फ़िगर करूंगा, और उस सर्वर पे जिस नेटवर्क से वो कनेक्टेड है, ठीक है, और मेरे होल लैन नेटवर्क में, मेरा जो भी लोकल एरिया नेटवर्क है उसमें जितने भी सिस्टम्स कनेक्टेड रहेंगे, चाहे वो हजारों, चाहे वो 500 हो, चाहे वो मतलब कितने भी हों वो, ठीक है, तो मुझे सिस्टम अपडेट सर्विसेज क्या हेल्प करेंगी कि मैं विद अ क्लिक, एक क्लिक करने से मेरे वो जो मेरे जो 1000 मशीन्स हैं वो क्या हो जाएंगी, सिक्योर हो जाएंगी, ठीक है. तो That we can done through Windows Server Update Services. और ये आपको मतलब ये वह सारी चीज आएंगी, मतलब ये सब चीज अगर आप किसी इंडस्ट्री में काम करोगे तो ये सब चीजों पे आपको go through होना पड़ेगा, ठीक है, as a being IT administrator or even a cloud admin, you must be aware about all these roles and features. Okay. So, I mean, after installation, we go with all this? Yeah, definitely. We will go with this one, AD Active Directory, ADFS, then Active Directory Lightweight Directory Services, then DHCP, DNS, Fax Server, I think that will be not needed. Is it mandatory to buy a domain name? For us, like for our practicals? Yeah, for practical. No, that will not need it. Because I'm not able to connect my client PC with server. Because as I say that I'm taking a name as like techsolution.online. When mm-hmm. I put this, there is showing domain name is mismatch. So have you checked the, like, aap yeah, ek hi network checking, pe ho? Yeah. Same network pe ho? Yeah, on same network. So okay. Is that system in your in the domain? Yeah. Okay. Then I think that will not. My happen. On is like it. My on system where I'm doing practical. Okay. Have you paid for the domain? No. It's created by myself.
Okay, no worries. You just let me know. I'll take your system on remote and we'll check it out. Yeah, sure. Yeah, yeah. So let us install this one DNS server for now. I'm just letting you know, but we will get into the in depth when we'll cover all these features and all these modules. So I'm just going to select this one DNS for now. Per server के लिए कितने roles recommended है? Sorry? Per server के लिए, per machine के लिए लेते हैं अभी हम लोग server 2016 कर रहे हैं। हाँ जी। पर PDC के लिए कितने role recommended रहेंगे? Primary domain controller के लिए आपके पास domain controller होना चाहिए और DNS install होना चाहिए, DNS server. Got it? Yes, yes. Yeah. So yeah, this one. And not AD, sir? AD services should also be there on domain controller, right? Yeah, domain controller is only like अगर हमें domain controller बनाना है तो obviously हमें ADDS ही install करना पड़ेगा, right? Correct. This is one and same thing. Okay. Sir, हम ILO के बारे में पढ़ेंगे. ILO in HP servers you are talking about, right? ILO. Yeah, right. मैं आपको उसका ओवरव्यू बता देता हूँ क्या होता है, बट ILO हमारे पास टॉपिक में नहीं है क्योंकि ILO एक लाइक सर्वर बेस्ड चीज है, राइट? कि जैसे अगर हम डेल की डेल में बात करें तो डेल में iDRAC सर्विसेज होती हैं, और वैसे ही अगर हम HP में बात करें तो ILO सर्विस होती है. तो ILO सर्विस हमें क्या करती है, आई विल लेट यू नो क्या होता है ILO सर्विसेज के थ्रू. लेट्स सपोज मेरे पास एक ILO सर्विसेज मैंने कॉन्फिगर की हुई है और उस ILO सर्वर पे मैंने अपना कोई आईपी कॉन्फिगर किया हुआ, राइट? लेट्स सपोज 10.10.10.10. तो ILO सर्विसेज के थ्रू मैं क्या करता हूँ, अगर मुझे RDP के थ्रू मैं अपने सिस्टम को कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है, तो मैं क्रोम पे जाऊंगा, ठीक है, क्रोम पे जाके वहां पे जो भी ILO मतलब वेबसाइट होती है जो ILO के लिए, वहां पे उसकी ILO पे जाके उसकी वेबसाइट पे जाके अपने सर्वर की आईपी डालूंगा और ILO में मैंने जो भी एडमिन पासवर्ड और मैंने जो भी यूजर बनाया होगा वहां से लॉगिन करूंगा, तो मैं अपने सिस्टम को रिमोट पे ले सकता हूं थ्रू वेब. ओके, सो दैट इज बेसिकली ILO इज. और सेम अगर हम मैं डेल की बात करता हूं तो डेल में iDRAC सर्विसेज होती हैं, ठीक है, iDRAC सर्विसेज के थ्रू मैं अपने सिस्टम को रिमोट पे ले सकता हूं थ्रू वेब. ओके ओके. इवन ILO के लिए क्या होता है, ILO के लिए आपका पूरा एक पोर्ट डिफाइंड होता है. जैसे हमारे RJ45 पोर्ट्स होते हैं अपने सिस्टम में, NIC होते हैं जो हमारे, तो ILO के लिए एक डेडिकेटेड पोर्ट होता है. सो योर नेटवर्क मस्ट बी कनेक्टेड टू दैट पोर्ट, देन ओनली यू विल बी एबल टू कनेक्ट थ्रू वेब. ओके, तो हमारे सर्वर्स में मल्टीपल NIC कार्ड्स हो सकते हैं, ठीक है, okay. और आजकल तो इवन फाइबर भी आ रहा है हमारे सर्वर्स पे, हम फाइबर भी कनेक्ट करके अपने, ताकि जो सर्विसेज हैं वो मतलब जो भी आपकी एप्लीकेशंस हैं और क्लाइंट इजीली रन कर पाए और यूजर्स इजीली एक्सेस कर पाए आपकी वेबसाइट्स को जो भी आप होस्ट कर रहे हो अपने एनवायरमेंट में, तो फाइबर विल हेल्प इन दैट. तो DNS सर्वर मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा, देन नेक्स्ट. सो जो भी इसकी प्री रिक्विजिट्स होंगी, कैन एनीवन प्लीज म्यूट फ्रॉम योर एंड. या तो जो भी इसके लिए सर्विसेज इंस्टॉल होंगे, लेट्स सपोज DNS के लिए मुझे यहाँ पे .NET चाहिए, ठीक है, और देन रिमोट सर्वर एडमिनिस्ट्रेशन टूल्स चाहिए, तो इट विल ऑटोमेटिकली सेलेक्ट दैट वन, ठीक है. तो ये अपने आप सेलेक्ट करेगा और मुझे नेक्स्ट करना है, अगेन नेक्स्ट. सो रीस्टार्ट द डेस्टिनेशन सर्वर ऑटोमेटिकली इफ रिक्वायर्ड, यस. सो फॉर सेफर साइड यू हैव टू चेक दिस बॉक्स एंड देन इंस्टॉल, नथिंग मच. ओके, सो दिस इज हाउ वी कैन कॉन्फिगर any of the role in our server. I think wo
कॉन्फ़िगर भी हो गया होगा दूसरा जो सर्वर मैंने स्टार्ट किया था, सो आई लेट यू नो, क्योंकि वहां पर हमें कुछ, अगर आप VMware यूज कर रहे हो तो कुछ टूल्स इंस्टॉल करने की जरूरत है वहां पे, ताकि आपके जो स्क्रीन है वो फुल स्क्रीन आ पाए, तो विल डू दैट। या तो ये कॉन्फ़िगर हो गया गाइज, दिस मैं यहाँ पर पासवर्ड दूंगा, कोई भी आप पासवर्ड दे सकते हो। नेक्स्ट एंड यस हियर वी गो, कंट्रोल ऑल डिलीट एंड जस्ट सिलेक्ट ए बी सी डी एट द रेट 1 2 3 4। Let's just wait, let it boot up. Yes. So आप देख पा रहे होंगे कि ये सिस्टम मेरे को पूरा फुल स्क्रीन नहीं शो हो रहा है, ठीक है। इन केस ऑफ हाइपर वी यू कैन सी इट ऑन फुल स्क्रीन, बट वर्चुअल मशीन इसके VMware के केस में यू हैव टू इंस्टॉल अ टूल, देन इट विल बी यू नो आपकी फुल स्क्रीन पे जो कंसोल है या जो भी ये विंडो है पूरा आपके सिस्टम पे खुल जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, ये देखो अभी जैसे दो मशीन एक साथ ऑन हुई है तो थोड़ा सिस्टम स्लो रिस्पोंड कर रहा है, तो मुझे थोड़ा सा रैम आई थिंक उसका कम करना पड़ेगा। एनीवेज जस्ट गो टू दिस वन VM and then this install VMware tools, just select this one and then install. It will show you the CD. Just a sec guys, it's taking time. Yeah. So this one, just need to install this. नेक्स्ट इज इंस्टॉलेशन, कुछ ज्यादा नहीं है, कंप्लीट नेक्स्ट इंस्टॉल। सो अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर आपके पास सिस्टम अच्छा, मतलब कॉन्फ़िगरेशन अच्छा नहीं है, तो आप, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आप Azure पे अकाउंट बना सकते हो, और जो भी हम प्रैक्टिकल्स यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं आप Azure पे भी परफॉर्म कर सकते हो, नो इश्यूज इन दैट। बट मेक श्योर, क्योंकि वो जो अकाउंट जो मनी मिलता है वो क्रेडिट कार्ड पे ही मिल पाता है। ओके okay? तो सर उसमें एक प्रॉब्लम ये है कि डेली बनाना पड़ेगा मशीन, डेली बनाना पड़ेगा। आप एक काम और कर सकते हो उसमें, आप जो उसमें जो भी लोअर कॉन्फ़िगरेशन है ना, आप वो सेलेक्ट करो, ठीक है। बजाय के 16 GB रैम के आप 4 GB रैम वाले सिस्टम इंस्टॉल करो, ठीक है। आप SSD अगर आप ले रहे हो तो कम, मतलब 20 GB या फिर 40 GB उतना सेलेक्ट करो, ठीक है। उससे क्या होगा, उससे आपकी कॉस्टिंग थोड़ी कम हो जाएगी।
फिनिश एंड इट विल आस्क फॉर योर रीस्टार्ट एंड इट विल रीस्टार्ट और जो रीस्टार्ट से आपको जो भी सिस्टम होगा आपके पूरे स्क्रीन पे आपको शो हो जाएगा अगर आप VMware यूज कर रहे हो ये गाइस सिर्फ VMware के केस में है ठीक है इसके अलावा आपको कहीं और आज सच ऐसा इशू नहीं आएगा ठीक है सो आई विल शो यू थोड़ी बहुत मेरे पास मैंने यहाँ पे PPTs बनाई हुई है राइट जो भी हमारे टॉपिक्स होंगे जो भी हमारे टॉपिक्स हम कवर करेंगे उसमें PPTs हमारे पास है जिसके थ्रू हम लोग सो मेरे पास ये सेटअप दिस वन इज द लाइक आई विल शेयर इट दिस या एनी ऑफ दिस विल वर्क so I'm putting it in chat box for everyone yeah right Ajaypal right definitely I'll share later on Pinku what is minimum role recommended in a server Sandesh, I haven't get you what you are asking. You already answered me before this. I asked the same question. Okay. OPD. Sorry. So GPO is basically group policies, Vikash. एक easy example मैं बताता हूँ कि let's suppose हमारे बड़े होते हैं, right? एक परिवार का एक बड़ा सदस्य, like हमारे दादाजी, ठीक है? तो हमें क्या करना पड़ता है? उन्होंने कुछ rules बनाए होंगे. ठीक है उन रूल्स को हमें जो हमारी जनरेशन है हमें उनको फॉलो करना पड़ता है ठीक है जो भी उन्होंने रूल्स बनाए हैं कि जो भी व्हाटएवर कुछ भी हो सकता है उसमें ठीक है ऐसे ही ग्रुप पॉलिसीज क्या करती हैं ग्रुप पॉलिसीज भी हमें लाइक एक स्टैंडर्ड बना के देती है कि हमें इन चीजों को अकॉर्डिंग टू आर मैनेजमेंट और अकॉर्डिंग टू आर इंफ्रास्ट्रक्चर हमें इन चीजों को फॉलो करना ठीक है और उसके थ्रू क्या होगा उसके थ्रू हम किसी भी आउटसाइड अटैक से बच सकते हैं या फिर किसी भी जो भी हमने उसमें ग्रुप पॉलिसी कॉन्फ़िगर किए हुए उसके हर एक मतलब थाउजेंड्स ऑफ ग्रुप पॉलिसीज हैं गाइस ठीक है तो जो भी हम वहां पर कॉन्फ़िगर कर रहे हैं ऑब्वियसली हमारा कोई ना कोई तो मोटिव होगा उसको कॉन्फ़िगर करने का राइट तो इट टोटली डिपेंड्स कि हमें क्या चाहिए होता है प्लीज शेयर द की ऑन ओके आई विल शेयर लेटर ऑन विनीत For now, you can get it from the chat box. Yeah. तो मेरे पास PPTs हैं कुछ यहाँ पर, ठीक है? तो so these are the basic some topics which are going to cover. यहाँ पर मेरे पास एक server edition एक book भी होगा. This is not that one. Just a second. I'll provide the PDF for Windows 2016 server. और वो पूरा टॉपिक उसमें कवर्ड है सारे टॉपिक्स उसमें कवर्ड है अगर आपको कुछ लाइक थ्योरेटिकल पढ़ना है तो यू कैन गेट इट फ्रॉम द पीडीएफ लेट मी सी वेयर इट इज एनीवेज आई विल शेयर इट लेटर ऑन So if someone was asking that we are going to learn about RAID, then yes, we are going to configure RAID as well. Software RAID, so I think we configure हम लोग कर सकते हैं अगर हमें hardware RAID configure करना है, that will not be possible क्योंकि उसके लिए हमें दो hardware चाहिए होंगे, okay? So हम लोग जो भी software RAIDs होंगी, वो हम लोग configure कर सकते हैं, but yes. जितने भी अदर रेड्स हैं आई लेट यू नो द ओवरव्यू फॉर देम ओके सुभाष सो माय नेम इज साहित्य एंड आई हैव एक्सपीरियंस इन सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन एंड इन डेवऑप्स of almost of 6 years 6.5 years you can say it as and right now I'm working in Bangalore and I'm a certified MCSA
Azure and CCNA, CCNP? Thank you, sir. Mm-hmm. You also certified, you also MCSS certified? Yes, I am. Yep. Okay. In which server? 16 only. 16 only. Yeah. Okay, thanks. I joined late, so I'm asking about this. Okay, no problem. So ये क्या होता है गाइज, ये कंपनीज आपको क्या करती हैं, ये कंपनी ही आपको लाइक अगर आप किसी कंपनी के थ्रू सर्टिफिकेशन करते हो तो कंपनी आपको रिम्बर्स करती है, ठीक है। तो मैंने ये दोबारा ये लास्ट ईयर किया था जब जिस टाइम अभी डिसकंटिन्यू नहीं हुआ था, क्योंकि मेरा एक्सपायर होने वाला था, तो आई गो थ्रू विद द, क्योंकि मुझे चाहिए था कि ठीक है एक एड ऑन होता है आपकी प्रोफाइल के लिए, तो इसलिए मैंने इसको उस टाइम कर लिया था। बट अभी आप इसको नहीं भर सकते हो, अभी के लिए अगर आपको करना है तो आपको Azure 104 ही एग्जाम देना पड़ेगा, राइट। बट Azure 104 के लिए आपको MCSA का नॉलेज होना जरूरी है, ओके? ओके, राइट। या तो ये मेरे पास बुक है, दैट इज अ कंप्लीट गाइड। यहाँ से आप जो भी हम प्रैक्टिकल परफॉर्म करेंगे, ठीक है, अगर आपको इन डेप्थ और उसको जाना है, क्योंकि मैं आपको चाहता हूँ कि आप लोग इंडस्ट्री बेस्ड नॉलेज दूँ, राइट, इंडस्ट्री कैसे काम कर रही है। बट इफ यू वांट टू गेट मोर एंड मोर नॉलेज, देन यू हैव टू स्टडी दिस बुक। आई विल शेयर दिस एज वेल विद यू, ओके?